जय श्री राम, जय श्री सीताराम। आज मैं लव कुश कांड की कथा, कल का बचा हुआ शेष भाग कहूँगी। बहुत ही सुंदर कथा है। जब लक्ष्मण जी सीता जी को वन में छोड़कर घर चले आए हैं, तभी बहुत ही सुंदर आगे की कथा है। भाव आज कहने जा रही हूँ। सदा भवानी दाहिने सन्मुख खड़े गणेश, पांच देव मिली रक्षा करही ब्रह्मा विष्णु महेश। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। जय जय सीताराम जी हरि, जय जय राधे श्याम जी हरि। मंगल भवनाय मंगलहारी, द्रवित दशरथ अजिर बिहारी। दश सहस्त्र मुनिवर सहित आए प्रभु मख धाम। बोले वचन विनीत गुरु, मंत्र सुनहु मम राम। सियावर रामचंद्र की जय। 10,000 श्रेष्ठ मुनियों सहित श्री राम जी यज्ञशाला में आए। तब वशिष्ठ जी ने विनम्र वचन कहे, हे राम, मेरा विचार सुनो। धर्म सकल जहि वेद बखाने, संत पुराण लोक सब जाने। बिन प्रिय सफल न होए खरारी, अब चाहिए मिथिलेश कुमारी। सब धर्म जिनका वेदों ने बखान किया है और जो संत पुराण और संसार को विदित है, वे बिना स्त्री के सफल नहीं होते। इसलिए हे खरारी, अब मिथिलेश कुमारी जानकी चाहिए। सुनि मुनि बचन मौन गहि रहउ, सत्य असत्य नये एकऊ कहउ। मम प्रण विरद जान मुनि राया, रहे सुकृति जेहि करहु सुदाया। मुनि के वचन सुनकर श्री राम जी चुप रह गए, सत्य असत्य कुछ न बोले। फिर कहने लगे, हे मुनिराज, मेरे प्रण के यश को समझकर दया करके वही करिए जिससे सुकृत पुण्य रहे। दो गुरु मिली नारद संकादि, वचन कहो सुनु परम नादि। कनक जटित मणि सुंदर बाला, रचि सिय रूप सुशील विशाला। दोनों ओर के गुरु नारद और संकादिक मुनियों ने यह वचन कहा कि हे अनादि पुरुष, सुनिए। सोने की सुंदर मणियों से जड़ित परम सिलवान सीता जी के रूप की एक सुंदर स्त्री प्रतिमा बनाइए। अंग अंग सब भूषण साजे, तासु रूप लखी रतिपति लाजे। सहसा लखी न सकहि नर नारी, सिय देखहि सब अब अचरज भारी। उसके अंग अंग में सब भूषण सजाए गए। उसके रूप को देखकर कामदेव भी लज्जित होता था। स्त्री पुरुष उसे अचानक पहचान नहीं सके। सीता जी को देखकर सब आश्चर्य में आ गए। तेहि अवसर शोभा अमित, को कवि बरने पार। जगत आधार कृपाल प्रभु, किन्ने चरित अपार। सियावर रामचंद्र की जय। उस समय की अपार शोभा का वर्णन करके कौन कवि पार पा सकता है। जगत के आधार कृपालु प्रभु ने अपार चरित्र किया। जुग सहस्त्र जय प्रियवर, सुंदर परम प्रवीण। जानहि श्रुति कर मति सकला, रही मख सग अधीन। सियावर रामचंद्र की जय। 2 सहस्त्र श्रेष्ठ और चतुर ब्राह्मण जो वेद मंत्र दो सहस्त्र श्रेष्ठ और चतुर ब्राह्मण जो वेद मंत्रों को भली भांति जानते थे, उस यज्ञ के अधीन नियुक्ति किए गए। मकर मासुरति शिशिर सुहाई, मख मंडप बैठे रघुराई। तब बोले गुरु बचन सुहाए, आनहु बाजी जो वेद बताए। माघ की
माघ की सुंदर शिशिर ऋतु में श्री राम जी यज्ञशाला में बैठे, तब गुरु जी बोले, जैसे वेद में कहा है, घोड़ा लाओ। लक्ष्मण सुनि गुरु बचन नंदे, बार बार पद पंकज बंदे। है साला सादर चली आए, विविध विभूषण ते ही पहिराए। लक्ष्मण जी गुरु के ऐसे वचन सुनकर प्रसन्न हुए। वे बार बार उनके चरण कमलों की वंदना करके बड़े आदर से घोड़शाला में आए और उस घोड़े को अनेक भांति से आभूषण पहनाए। श्वेत वर्ण सुंदर श्रुतिकारे, रवि है लजित मनोज समारे। जिन उड़ाऊ न जाई बखाना, रवि है चढ़िया आवत जग जाना। माथे मोर पंख मणि लागे, सोनम नयन देखी अनुराग। उस घोड़े का श्वेत वर्ण था, उस घोड़े का श्वेत वर्ण था। कान काले थे, जो सूर्य देव के घोड़ों को भी लज्जित करता था, मानो कामदेव ने अपने हाथ से ही बनाया हो। उसके ऊपर जड़ाऊ जीन रखी थी, ऐसा ज्ञात होता था मानो सूर्य ही चले आ रहे हों। माथे पर मोर पंख और मणि लगी थी, मानो आकाश में तारे खिले हो। षष्टि सहस दस वीर बर, रामानुज रणधीर। मध्य ताहि आने हूँ तहाँ, जहाँ राम रघुवीर। सियावर रामचंद्र की जय। उसके संग में 60,000 श्रेष्ठ वीरों को लिए लक्ष्मण जी उसे बीच में लाए, जहाँ श्री राम जी थे। पूजे प्रभु है जग जय हेतु, जस कछु कहा गाही कुल केतु। दिन विविध विधि दान अनेका, लखहि पत्र सोई करी अभिषेका। श्री राम जी ने संसार विजय के निर्मित घोड़े को पूजन किया। वह जैसा कुछ विश्वामित्र जी ने कहा वैसा किया। अनेक विधियों से बहुत सा दान दिया तथा उसका अभिषेक करके एक पत्र लिखा। एक वीर कौशलपुर माही, हरिदल दमन सुरेश सकाही। जेहि बल होए गयो सोई बाजी, दंड देहु बन जाहु की भाजी। कौशलपुर में एक वीर शत्रु दल का नाश करने वाला है, जिससे इंद्र भी डरते हैं। जिसको बल हो वह घोड़े को बांधे और दंड दे अथवा अपने प्राण लेकर वन को भाग जाए। लिखी बांधे ओ है शीस संवारी, यह सुन चरित आव मुनि चारी। मार्गव आदि सकल मुनि संगा, आए जहाँ रघुवंश पतंगा। ऐसा लिखकर घोड़े के सिर पर उसे संभाल कर बांध दिया। यह सुनकर बहुत से मुनि वहाँ पर आए। भृगु आदि सब मुनि वहाँ आए, जहाँ रघुकुल के सूर्य श्री रामचंद्र थे। कथा सकल लवणासुर केरी, मुनि न त्रास जन दीन गनेरी। सुनि मुनि वचन नयन जल छाए, बहुरी राम निज त्रोण मंगाए। तब मुनियों ने लवणासुर की सब कथा कही, जिसने मुनियों को भारी दुख दिया था। ऋषियों के ऐसे वचन सुनकर राम जी के नेत्रों में पानी भर आया। फिर उन्होंने अपना तरकस मंगाया। दिन रिपुसूदन ही सो बाण अमोघ कराल, मंत्र मारी पढ़िता ही जितहु सकल भुआल। सियावर रामचंद्र की जय हो। एक कराल और अमोघ बाण निकाल शत्रुघ्न जी को दिया और कहा, मेरा मंत्र पढ़कर इसको मारकर सब राजाओं को जीतो। बहुरी विभीषण राम बुलाए,
सादर आए माथ तिन नाये, लवणासुर के चरित अपारा, पूछ दिन मणि वंश उदारा। फिर राम जी ने विभीषण को बुलाया, उन्होंने आकर सादर प्रणाम किया। रघुवंश मणि श्री राम जी ने लवणासुर के अपार चरित्र पूछे। कर युग जोरी निशाचर नाहा, सत्य कहूँ अब सुनु अब गाहा, भगिनी विमात्र नाथ सो मोरी, कुंभन सीते ही नाम बहुरी। विभीषण ने हाथ जोड़कर कहा, हे प्रभु सुनिए, मैं सत्य कहता हूँ, मेरी एक सौतेली बहन थी जिसका नाम कुंभंसी था। मधुदान ओ कहा रावण दिन्नी, बहु विनती करी तब ते लिन्नी, धन्यता सुलवणासुर भयऊ, शिव सेवा सादर निज कियऊ, अगमता सुतप शंकर जाना, बिन सूल सुनु कृपा निधाना। उसे रावण ने मधु दैत्य को दिया था, उसने बहुत विनय से उसे ले लिया। उसी का पुत्र लवणासुर हुआ, जिसने सादर शिव जी की सेवा की। हे कृपा निधान, उसका कठिन तप जानकर शंकर जी ने उसे एक त्रिशूल दिया। तेहि बल प्रभु सो मही गनई, अमर धनुरन नाग, जीति सकल निज वंश किए, पथा सबही के लोग, सियावर रामचंद्र की जय। ही प्रभु वह उसी के बल से देवता मनुष्य नाग किसी को नहीं गिनता, सबको जीतकर बस में कर लिया है और सबके पीछे पड़ा रहता है। तासु चरित्र सुनि मन मुशुकाने, रिपुसतहि बल दय सन्माने, सेन संग चतुरंग बनाई, लिए साथ दो तन सुहाई। उसका हाल सुनकर रामचंद्र जी मन में हंसे और शत्रुघ्न जी को अपना बल देकर सम्मान किया। उन्होंने सेना और पुत्रों को साथ लिया। सुनि प्रभु बचन निशान अपारा, 3 सहस्त्र हने एक बारा, धस कै वसुधा कुंजर गाजे, 10 सहस्त्र रथ रवि रथ लाजे। प्रभु के वचन सुनते ही 3000 नगाड़े एक साथ बजे। हाथियों के गरजने से पृथ्वी धंसने लगी। 10,000 रथ सूर्य के रथ को लज्जित करते हैं। पूरे ओ शंख चले दल साजी, अमित अखंड दुदुम्भी बाजी, चमु चपल अति सुभट जुझारा, घेरयु नगर वीर बरियारा। शंख बाजते हुए सेना सजकर चली। आकाश में अनेक दुदुम्बियां बजी। जुझाऊ योद्धाओं की चपल सेना ने लवणासुर का नगर घेर लिया। विपुल निशान हने तिहि काला, सुनि निश्चर पति गर्भ विशाला, सुभट प्रचारत गरजत आवा, देखी कटक निज अति सुख पावा। उस समय अनेक नगाड़े बजे, जिन्हें सुनकर लवणासुर को बड़ा अभिमान हुआ। वह योद्धाओं को ललकारता हुआ आया और अपनी सेना को देखकर बड़ा प्रसन्न हुआ। मारु शब्द सुनहि भट गाजहि, विपुल बाजने दो दिशि बाजहि, निज प्रभु कही जय जोरी जानी, हर्षि भिरे भट हट मन ठानी। मारु का शब्द सुनकर वीर प्रसन्न होने लगे। दोनों ओर अनेकों बाजे बजने लगे। अपने स्वामी की जय बोलकर और अपनी जोड़ी जानकर हठ ठान कर योद्धा प्रशंसा से भिड़ गए। विचलित यानी विलोकिनी लवणासुर वर्ण बंड, संगतन्य मारत मातंग भटा, दूसर केतु अखंड, सियावर रामचंद्र की जय। बरवंड लवणासुर अपनी सेना को
विचलित हुए देख अपने दोनों पुत्रों मातंग और केतु को लेकर आगे बढ़ा। प्रभु सुत श्रेष्ठ सुबाहु विशाला, वीरयो मतंग रिहि जनु दुई काला। रूप केतु अरु केतु प्रचारी, लहहि सखे न मानहि हारी। शत्रुघ्न जी के बड़े लड़के महान बलशाली सुबाहु मातंग के साथ भिड़ गए, मानो दो काल हो। यूप केतु की ललकार कर सुन सुख पूर्वक भिड़ गए। दोनों लड़ते हैं परंतु हार नहीं मानते। यूप केतु कर कोप अपारा, हरि रिपु केतु खंड महि डारा। उहाँ सुबाहु मतंग ही मारी, कर पद कोटि अवनि महाडारी। यूप केतु ने क्रोध पूर्वक केतु मार कर पृथ्वी पर गिरा दिया। उधर सुबाहु ने मातंग को मारकर उसके हाथ पैर काटकर पृथ्वी पर डाल दिया। करी छल प्रकट से विविध बरूथा, अस्त्र शस्त्र गहि सब सुर योधा। धरु धरु मारु मारु सुर करहि, लरहि न भट विस्मय राई। लवणासुर ने माया करके अनेक देवताओं के झुंड पैदा कर लिए और हाथ में शस्त्र लिए थे। वे पकड़ो पकड़ो मारो मारो कह रहे थे। यह माया देख शत्रुघ्न जी के योद्धा विस्मित होकर लड़ते नहीं थे। रिपुसूदन प्रभु विशिख सम्हारी, जोरे धनुष समीरि त्रिपुरारी। जिमितमय अचतरणी गा सोई, समरय अमर नहीं दिखे कोई। शत्रुघ्न जी ने प्रभु श्री राम जी का बाण शिव जी का स्मरण करके संभाल कर धनुष पर रखा। जैसे सूर्य अपने पास गए हुए अंधकार का नाश कर देता है, वैसे ही कोई देवता लड़ाई में न दिख पड़े। सूर्य समाज कतहु नहीं देखा, चले सुबाहु काल जनिवेशा। कल संभारु गहु शूल बिचारी, अस कहि गदा को पौर भारी। समान भेष से चले सन्मुख देवताओं के झुंड कहीं न देखकर सुबाहु काल के समान भेष से चले। सन्मुख जाकर लवणासुर से बोले, अरे दुष्ट, अब अपना त्रिशूल संभाल कर ले। ऐसा कह बड़े क्रोध से उसके हृदय में गदा मारी। सही न सकयो ते जय पारा, मूर्छित अवनि परयो विकरारा। कैटभ नाम वीर बलवाना, मूर्छित लवणासुर मन जाना। तब खिसियान शूल ले धावा, यूप केतु के सन्मुख आवा। वह राक्षस उस अपार तेज को सह न सका, मूर्छित और व्याकुल होकर पृथ्वी पर गिर पड़ा। कैटभ नाम का एक बलवान दैत्य ने जब लवणासुर को मन में मूर्छित जाना तो वह दैत्य खिसियाकर त्रिशूल लेकर दौड़ा और यूप केतु के सामने आया। मारे सी हृदय सम्हारी, गिरे जपत करुणायन। मूर्छित वीर पुकारी, रामचंद्र दिन मणि तिलक। और यूप केतु के हृदय में तक कर मारा। वे करुणा सागर को जपते हुए गिर पड़े। मूर्छित होते समय वे पुकारे कि हे रघुकुल में श्रेष्ठ राम जी। मूर्छित बंधु सुबाहु विलोकी, भैरी संयमित रहत नहीं रोकी। कठिन बाण नरी क्रोध अपारा, छाड़े 3 कोटि एक बारा।
सुबाहु ने भाई को मूर्छित देखा, उन्हें अत्यंत क्रोध हुआ। रोकने से न रुके, उन्होंने क्रोध करके 3 करोड़ कराल बाण छोड़े। ताहि विकल करी अनुज समीरा, आतुर आयो रघुकुल दीपा। लागे बाण तासु तन माही, परयो अवनी तल सुधि कछुनाई। उस राक्षस को व्याकुल करके रघुकुल दीप सुबाहु शीघ्र ही भाई के निकट आए। यूपकेतु के शरीर में बाण लगे थे, उन्हें कुछ होश न था और वे व्याकुल हुए पृथ्वी पर पड़े थे। एची सांस तनु बाहर किन्ना, राम नाम वरे औषधि दिन्ना। उठ सुचि अंग अनुज के संगा, लिन्हि बिहसि धनु बाण निसंगा। सुबाहु ने सांस को शरीर से खींचकर बाहर कर दिया और राम नाम की श्रेष्ठ औषधि उन्हें दी। उसे सुनते ही वे भाई के साथ उठे और उनका अंग सुंदर हो गया। तब यूपकेतु ने हंसकर फिर धनुष बाण लिया। जाग्यो शिष्यर देखि लराई, चलयो कुमुकल संग निज भाई। सुर बैरी तेहि काल सकाई, हार समर में सुनु खगराई। कैटभ राक्षस मूर्छा से जगा और उसने लड़ाई होती देखी। वो अपने भाई जाभ्यक से सहायता लेकर आया। हे गरुण जी, काकभुसुंडी जी कहते हैं, हे गरुण जी सुनो, उन देवों के बैरी से काल भी डरता था, वह भी लड़ाई में हार गया। नायो माथया निकर जोरी, तात समर रुचिर भुजि मोरी। रावण रिपु लघु भ्राता जानु, तगता सुबलशील निधानु। उसने आकर मस्तक नहाया और कहा, तात आज युद्ध में मेरी इच्छा पूरी हुई है। रावण के शत्रु राम जी के छोटे भाई शत्रुघ्न जी के पुत्र बल और शील के निधान है। कोटि न सर सुर हम मारे, बालक नृपति निरखियारे। रिपु बल सुन कर हृदय कलापु, पयसि मोहि जानि निज आसु। रवि तन्या गहि सेना डारो, धन्य समित अनुज रिपु मारो। करोड़ों योद्धा युद्ध में हमने मार डाले हैं, परंतु राजपुत्रों को देखकर हम हृदय में हार गए हैं। स्वामी ने बैरी का बल सुन हृदय में दुख मानकर हमें भेजा है। लवणासुर बोला, मैं सब सेना को जमुना में डुबा दूंगा और पुत्रों समेत शत्रुघ्न जी को मारूंगा। धीरे समर सरोसयति, फिरे सामने कूर। लागे लोहे हठि रहे, समर वीर बलपूर। सियावर रामचंद्र की जय हो। योद्धा रण में क्रोधित हो भीड़ गए और कायर जी चुराकर भागे। लोहा बजने लगा। रण में बलि और वीर योद्धा हट करके रह गए। साजी बाजी गज बाहिनी, गही गही हने निशान। आयो समर सकोपयति, लवणासुर बलवान। घोड़े हाथी की सेना सजाकर वह नगाड़े बजाता हुआ क्रोध के साथ लवणासुर रण में आया। सुमिरि अवधपति चरण युग, छाड़े तीव्र नराच। पारयो धरनी तल, भिन्न है व्याकुल निपट निशाच। सियावर रामचंद्र की जय। शत्रुघ्न जी ने श्री राम जी के चरणों का स्मरण करके कराल बाण छोड़ा, जिसके लगते ही वह कटकर पृथ्वी पर व्याकुल होकर अचेत गिर पड़ा। तासु मरण सुनि सब सुर योथा, चढ़ी विमान नभ देव बरूथा। भाजहि दुदुम्भी बरसहि फूला,
आज नाथ बीते सब सुला। निशाचर का मरना सुनकर सब देवता आकाश में विमानों पर चढ़कर आए और दुदुम्बी बजाकर फूल बरसाने लगे और बोले, हे नाथ, आज सब दुख दूर हो गया। तहाँ युग नगर रचे अति रूहे, राखे नयन युमल बल पूरे। मथुरा नाम जगत यश जाना, दूसरे विदित जुबेद बखाना। शत्रुघ्न जी ने 2 सुंदर नगर रचकर दोनों पुत्रों को वहाँ का राज दे दिया। मथुरा नगर का नाम और यश संसार जानता है और दूसरे विदित की महिमा वेदों ने गाई है। ज्येष्ठ तन्य बल बुद्धि विशाला, नाम शुभाहु विदित महिपाला। राख्य जमुना तट बल भूरी, विदित नगर पश्चिम बहुदूरी। बल बुद्धि में महान बड़े पुत्र सुबाहु को जमुना के किनारे मथुरा का राजा बनाया और दूसरे पुत्र यूपकेतु को विदित नगर का राजा बनाया, जो पश्चिम में बहुत दूर था। चिरंजीव कही हने निशाना, दक्षिणयाश्व चला जब जाना। सचिव तन्य राखे सुत संगा, उतरे सब दल जमुन तरंगा। पुत्रों को आशीर्वाद देकर नगाड़ा बजाया शत्रुघ्न जी। शत्रुघ्न जी ने जब घोड़े को दक्षिण दिशा को चला हुआ जाना तो मंत्री के पुत्रों को अपने कुमारों के निकट रखकर सब सेना साथ ले जमुना जल में उतरे। रवि तन्या पद बंदी के, चली सेन है संग। हर सही सुरवर सही सुमना, निरखी सेन चतुरंग। सियावर रामचंद्र की जय। जमुना जी के चरणों की वंदना करके सब सेना घोड़े के साथ चली। देवता चतुरंगिनी सेना को देखकर प्रसन्न होकर फूलों की वर्षा करने लगे। वाल्मीकि थल बाजी समेता, कानन सघन मुनि सनिकेता। सिय सुत युगल वीर बर बंडा, भुज बल विपुल दिनेश प्रचंडा। सब सेना घोड़े सहित वहां पहुंची जहां सघन वन में वाल्मीकि जी का आश्रम था। वहां सीता जी के दोनों बलवान पुत्र रहते थे, जिनकी भुजाओं का प्रताप सूर्य के समान प्रचंड था। वीर बली है देख भी आई, बांधे बाची सुपुत्र बनाई। सुर सहस्त्र सहायक साथा, आई गए जहाँ रघुकुल नाथा। उन बलवानों ने आकर उस घोड़े को देखा और पत्र को पढ़कर घोड़े को बांध लिया। पत्र को पढ़कर घोड़े पे ये लिखा था पत्र, उस पत्र को खोल करके पढ़ा और घोड़े को बांध दिया। 1000 सहायक वीरा, उस 1000 सहायक वीर उस स्थान पर गए जहाँ दोनों राजकुमार बैठे थे, जहाँ सीता जी के लौ कुश बैठे थे। 1000 सैनिक वहाँ पर गए। तरुवर बांजो बाजी बिलो की, बालक जानी सकल सिर रोकी। देहु तुरत घर जाहु सुहाए, धन्य मातु कुत जिन तुम जाए। मांगहु भीख समर चढ़ी भाई, छत्री कुलहि कलंक लगाई। घोड़े को पेड़ के तले बांधा देखकर बालक जानकर सबने क्रोध रोक लिया हुए बोले, हे बालको, तुम घोड़े को हमें देकर घर जाओ। तुम्हारे माता पिता धन्य हैं जिन्होंने तुम्हें पैदा किया है। वे बोले, हे भाई, युद्ध में जाकर क्षत्रिय कुल में कलंक लगाकर भीख मांगते हो। छैनी छवि कुल ही कलंक लावहु, समर सुर सुहावने। बलहीन तुरंग प्रवीण छाड़ो, जाहु न तु गृह आपने। सुनि वचन कठिन कठोर बालक, जानी भट धावत भई। सरतानी एक ही बान लवासी, हने तनु जर जर किए।
क्षत्रिय कुल में कलंक ना लगाओ, क्षत्रिय कुल में कलंक ना लगाओ। वीर युद्ध में ही सुंदर लगते हैं। यदि तुम बलहीन हो तो घोड़े को छोड़ दो। यदि तुम, लवकुश ने कहा, यदि तुम वीर हो तो घोड़े को छोड़ दो। बलहीन हो, अगर तुम लोग बलहीन हो तो घोड़े को छोड़ दो और अपने घर लौट जाओ। ऐसे तीव्र वचन सुनकर जोधा उन्हें बालक जानकर भी दौड़े। तब लव ने एक बाण छोड़कर उन सबके शरीर जर्जर कर दिए। जय प्रभु। सुनी मुनि बाल मराल देहु अश्व निज को पतजी, पूजी तुम ही तत्काल करही जन्म निज सफल प्रभु। तब शत्रुघ्न जी बोले, हे हंस के समान मुनि बाल को, अपना क्रोध त्याग कर घोड़ा लौटा दो तो प्रभु जी तुम्हारी पूजा करके अपना जन्म सफल करेंगे। कौन नाम नृप के ही पूरे वासु, फिरहु विपिन निज सेन प्रकाशु। छाड़े हूँ बाजी हेतु के ही ताता, लिखियो पत्र बांधे यह गाता। यह सुन दोनों ने कहा, यह सुन बालकों ने लवकुश ने कहा, हे राजन, आपका क्या काम है? किस नगर में रहते हो? अपनी सेना लिए जंगल में क्यों फिरते हो? हे तात, आपने घोड़ा क्यों छोड़ा है और यह पत्र क्यों लिखा है? नहीं तब तनु बल पौरुष भाई, छाड़हु पत्र बाजी गृह जाई। मुनि रिपुहन कटु गिराल जाने, गहु असत्र अस कही मुस्काने। भाई, हे भाई, यदि आपके शरीर में बल नहीं है तो इस पत्र और घोड़े को छोड़कर घर जाओ। ऐसी तीखी वाणी सुनकर शत्रुघ्न जी लज्जित हुए और अस्त्र पकड़ो ऐसा कहकर मुस्कुराए। हम ही प्रचारत नृप बल भारी, डर पही सिंह बजाए तारी। अस कही धनुष बाण कर लीने, मुरि मुनिवर चरण विनय चित दिन। मारियो रथ सारथी तुरंगा, कोटिन बाण हने सब अंगा। लव बोले, बलवान राजा हमें ललकार रहे हैं। क्या ताली बजाने से सिंह जाता है? बलवान राजा हमें ललकार रहे हैं, कहीं ताली बजाने से सिंह जाता है? ऐसा कहकर हाथ में धनुष बाण लेकर मुनि के चरणों में चित लगाया। फिर रथ, सारथी व घोड़े मार डाले और सब अंगों में करोड़ों बाण मारे। एक ही एक प्रचार करी हने सकल रणसूर, आए सब रघुवीर पह कायर करनी कूर। सियावर रामचंद्र की जय। दोनों कुमारों ने एक एक सूर को रण में ललकार कर मार डाला। जो क्रूर करने वाले कायर थे वे सब भाग कर राम जी के पास आए। पूछऊ सकल भानुकुल नाथा, रिपु के सकल कहे गुण गाथा। लक्ष्मण संग जाहु सब भाई, मुनि बालक बांधे बरियाई। सबने श्री राम जी के से पूछा तो उन्होंने शत्रु के सारे गुणों की कथा वर्णन की। वे बोले, तुम सब लक्ष्मण के साथ जाओ, मुनि बालकों को बांध लो। मारे उजनि जाने पुरे माही, ऋषि सुत बधब उचित फल नाही। चली शेष संग से नय पारा, आए तुरत समीप समर जहाँ भारा। उन्हें मारना मत, नगर में ले आना, क्योंकि ऋषि बालकों को मारना उचित नहीं होगा। लक्ष्मण जी के साथ अपार सेना चली। शीघ्र ही सब उस स्थान पर आए जहाँ भारी युद्ध हुआ था। लय घर जीव जाहु मुनि बालक, दिन कर बस देव द्विज बालक। आखिन ओटि हो तुम ताता, आवत क्रोध चढ़त मम गाता। लक्ष्मण बोले, हे मुनि बालको, अपने प्राण लेकर घर जाओ। सूर्यवंश देवता और ब्राह्मणों का रक्षक है।
आँखों की ओट में हो जाओ, अब तुम आँखों की ओट में हो जाओ, क्योंकि मेरे शरीर में क्रोध बढ़ रहा है। सुनि लक्ष्मण के बचन बर बिहसे बालक वीर, अनुज विलोकत जाहु घर, सुनहु महारन धीर। सियावर रामचंद्र की जय। आखिर तो वो थे तो राम ही जी के लड़के ना दोनों। लक्ष्मण जी के श्रेष्ठ वचन सुनकर दोनों वीर बालक हंसे। लव और कुश दोनों हंसे और कहने लगे, हे रणधीर, आप अपने छोटे भाई की दशा देखते हुए घर जाइए। लव और कुश लक्ष्मण जी से कहते हैं आप अपने छोटे भाई यानी शत्रुघ्न जी की दशा देखकर आप अपने घर लौट जाइए। निज साहब सठयानी बुलाई, केवल तो ही नहते भलाई। सुनि कुश कठिन बाण संधाना, कांपी भूमि शेष अकुलाना। लक्ष्मण जी ने कहा, हे मूर्ख, अपने सहायकों को बुला ला, केवल तुझे मारने से ही भलाई नहीं है। ऐसा वचन सुनकर कुश ने बड़ा कराल बाण ताना। पृथ्वी कांपने लगी और शेष जी घबरा गए। काटहि विसिखि सन जाई, कौतुक करहि विधि विध खगराई। मल्ल युद्ध दो भीरे प्रचारी, लड़हि सुखे नन मानहि हारी। हे गरुड़ जी बाणों को बाण काटते हैं और अनेक कौतुक होते हैं। दोनों वीर युद्ध करते हैं और प्रशंसा से लड़ते हैं, हार नहीं मानते हैं। मुष्टि के एक वज्र सम मारी, बिकल लखन मन मानहि हारी। सुमिरि कौशलाधीश खरारी, मारे ओ बाण बिकल लौ भारी। तब लौ ने वज्र के समान एक घूसा लक्ष्मण जी को मारा। उन्होंने व्याकुल होकर मन में हार मान ली। फिर लक्ष्मण जी ने श्री राम जी का स्मरण करके बाण से लौ को व्याकुल करके गिरा दिया। सुमिरि सियामन चरण सुहाए, गत मूर्छा लवया तुर आए। शक्र जीति अरि जे सर मारे, ते सब बाल काटी महि डारे। सीता जी और मुनि के चरणों का स्मरण कर लव मूर्छा से जाकर जल्दी दौड़े। जिन बाणों ने मेघनाद आदि शत्रुओं को मारा था, उन सबको बालकों ने काट कर पृथ्वी पर गिरा दिया। रामानुज विस्मय विकल देखी सबल अराति, सिया त्यागी उर शोक बड़ा, प्राण देहु के ही भांति। सियावर रामचंद्र की जय। लक्ष्मण जी बलवान शत्रु को देखकर बड़े व्याकुल और विस्मय हुए। हृदय में सीता जी के त्याग का शोक है। वे सोचते हैं कि किस भांति से प्राण त्यागो। उस करी क्रोध विसिख सोलीना, मंत्र प्रेरे मुनिवर जो दिना। नाक रसातल भूतल माही, तरसह कुटे बचे को नाही। तब लव ने क्रोध करके उस बाण को लिया जो मुनि वाल्मीकि जी ने मंत्र पढ़कर दिया था। पृथ्वी, आकाश और पाताल में कोई जीव उस बाण के छूटने से नहीं बच सकता था। मार्यो ताकि से सौर माही, परयो धरणी तल सुधि कछु नाही। जसिनाभि सभयनी अपारा, कौशलपुर मह परी पुकारा। कुश ने बाण को तान कर लक्ष्मण जी के हृदय में मारा। वे मूर्छित होकर धरती पर गिर पड़े। उन्हें कुछ सुध नहीं रही। तब सारी सेना भाग चली और अयोध्या में आकर पुकार की, बरनी से कहले युद्ध के करनी, लक्ष्मण वीर परे जिमि धरनी। ये विधि सकल सटक सहारा, निज लोचन हम नाथ निहार। उन्होंने लड़ाई की सारी कथा वर्णन की। जिस प्रकार से उन्होंने सारी सेना संहार की, उसको हमने अपनी आँखों से देखा है।
भरत जोरि कर कहु तब बचन अमित विलखाई, सिय त्यागी फल दीन्ह विधि, तब बोले रघुराई सियावर रामचंद्र की जय। तब भरत जी ने हाथ जोड़कर अत्यंत दुखी होकर कहा कि यह सीता जी के त्यागने का फल ब्रह्मा ने दिया है। तब श्री राम जी बोले, अनुज अनुज समर वह तुम ही आहारे, साजहु है गजरथ मतवारे, रहु यज्ञ रिपु देखहु जाई, बालक रावण सम दुखदाई। ये भाई राम जी बोले, हे भाई क्या तुम्हारा हृदय युद्ध से हार गया? मस्त हाथी घोड़े और रथ आदि सजाओ, तुम यज्ञ के समीप रहो, मैं जाकर देखता हूँ। ये बालक दोनों रावण के समान दुखदाई हैं। तीव्र वचन सुनि भरत लजाने, बहुत भांति रघुपति सन माने, प्रथम सखा सब लेहु बोलाई, हनुमत दादी अंगद समुदाई। ऐसे तीखे वचन सुनकर भरत जी लज्जित हो गए। तब श्री राम जी ने बहुत भांति से उनका सम्मान किया और कहा, पहले सब सखा हनुमान अंगद आदि को बुलाओ। प्रेम से बोलिए सियावर रामचंद्र की जय हो। जामवंत कपिराज विभीषण द्विदम अंद नीलकूल भूषण, रिपु हिमारी के समर भगाई, तात अनुज दो आनहु जाई। श्याम रामचंद्र की जय। अब आज का कथा यही विश्राम करते हैं। अब कल कहेंगे शेष कथा का भाग, अब कल कहेंगे। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय हो। आरती श्री रामायण जी की, कीरति कलित ललित सियपी की, गावति ब्रह्मादिक मुनि नारद, वाल्मीकि विज्ञान विशारद, सुख संकादि शेष अरु सारद, बरनी पवन सुत कीरति की। आरती श्री रामायण जी की, कीरति कलित ललित सियपी की, गावति वेद पुराण अष्टदश, चौ शास्त्र सब ग्रंथन को रस, मुनिजन धन संतन को सरबस, सारे अंश संबंध सबई की। आरती श्री रामायण जी की, कीरति कलित ललित सियपी की, गावत संतत शंभु भवानी, अरुघट संभव मुनि विज्ञानी, व्यास आदि कवि वर्ज बखानी, कागभूषुंडी गरुड़ के की। आरती श्री रामायण जी की, कीरति कलित ललित सियपी की, कलिमल हरनि विषय रस फीकी, सुभग सिंहार मुक्ति जुवती की, दलन रोग भव मोरी अमी की, तात मात सब विधि तुलसी की। आरती श्री रामायण जी की, कीरति कलित ललित सियपी की। प्रेम से बोलिए हनुमान जी की जय जय। शिव परिवार की जय, राम दरबार की जय, भक्त वत्सल प्रभु की जय, सर्वदेव सर्वदेवी वेद ग्रंथ की जय, सातों गंगा की जय, कुल देवता ग्राम देवता स्थान देवता की जय, मंगलमय प्रभु की जय। श्रवण सुजस सुनि आयौ प्रभु भंजन भववीर, त्राहि त्राहि आरती हरणा, श्रवण सुखद रघुबीर। बारे बारे बर मांगहु हर्ष देहु श्री रंग
पद सरोजन पाइनी भक्ति यथा सतसंग। यह बर मांगहु कृपा निकेता बसहु राम सिय लखन समेता। जय जय सीताराम जी हरि, जय जय राधे श्याम जी हरि। मंगल भवन मंगलहारी, द्रवणित दशरथ अजिर बिहारी। कथा विसर्जन होता है सुनहु सकल सब देव। जो जन जहाँ से आए हैं ता करहु निवास। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय हो। जय जय श्री सीताराम की जय हो।